नमस्कार दोस्तों, मिस्टर होममेड चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं राकेश कुमार। दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे, मैंने एमआई कंपनी से इसका ब्लूटूथ रिसीवर मंगवाया है, ऑडियो रिसीवर। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। और देखते हैं इसके साथ क्या मिला है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, मुझे लगता है ये इसका बिल है साथ ये हुआ। देखिए फ्रेंड्स, ये इसका बिल है और मेरे नाम से दिया हुआ है। ये देखिए आप, राकेश कुमार लिखा है, बिलिंग एड्रेस। और ये हमें ऑनलाइन 999 रुपीज़ में मिला है। ये देखिए फ्रेंड्स, एमआई ब्लूटूथ ऑडियो रिसीवर। देखिए फ्रेंड्स, ये कितना स्लीक है, काफ़ी अच्छा लुक है इसका और कलर भी बहुत अच्छा है। देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ हमें यही सामान मिला है। दोस्तों, ये ऑडियो केबल है, तो आप इसको किसी म्यूजिक सिस्टम के साथ भी अटैच कर सकते हो। लेकिन आज हम इसके आपको फीचर ही बताएंगे और थोड़े दिनों के बाद इसको यूज़ करके मैं आपको इसका रिव्यू बताऊंगा। तो मैं थोड़े फीचर्स आपको बता देता हूं। देखिए फ्रेंड्स, इसकी चार्जिंग है जो 5 वोल्ट 1 एम्पेयर की है और इसका वेट है जो 10 ग्राम के करीब है। और इसकी रेंज है जो इसकी वायरलेस की, जैसे हम इसे मोबाइल के साथ अटैच करते हैं तो इसकी रेंज 10 मीटर की है। और फ्रेंड्स, इसका नॉर्मल जैक लगा है, ऑडियो जैक 3.5 mm का। और ब्लूटूथ वर्जन है इसका 4.2। चार्जिंग टाइम फ्रेंड्स 2 घंटे में चार्ज होता है फुल। और इसका USB चार्जिंग पोर्ट दिया हुआ है, ये आप देख ही रहे हैं। और इसका फ्रेंड्स मैक्सिमम प्ले टाइम है जो कंपनी ने दिया है वो 4 घंटे दिया है। और इसमें जो बैटरी है इसकी वो 97 मिली एम्पेयर की है। दोस्तों, अगर ये मेरी छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और कमेंट करके बताएं कि आपको इस वीडियो में क्या अच्छा लगा है और क्या नहीं अच्छा लगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फ्रेंड्स।